नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। आपका एनके स्टडी के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, काफ़ी दिनों के बाद उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने आज 5 जनवरी 2021 को एक सूचना जारी की है, जिसमें आयोग ने कहा है कि विज्ञापन संख्या 26 परीक्षा 2016 सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक सामान्य चयन के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक के कुल रिक्त 536 पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षा के उपरांत द्वितीय चरण की टंकर परीक्षा हेतु एलिजिबल पाए गए 4,264 अभ्यर्थियों की हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा की तिथि जारी किए जाने संबंधी आयोग की सूचना का संदर्भ ग्रहण करना है। इसमें आगे बताया जा रहा है कि उक्त के क्रम में सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक की संपन्न लिखित परीक्षा के आधार पर द्वितीय चरण की हिंदी टंकण एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा हेतु एलिजिबल पाए गए समस्त 4,264 अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि संबंधित अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा निम्नलिखित कार्यक्रम के अनुसार दिनांक 13 जनवरी 2021 से 23 जनवरी 2021 तक प्रतिदिन 2 पालियों में राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ में आयोजित की जाएगी, जो कि 13 जनवरी से शुरू है। प्रथम पाली व द्वितीय पाली, प्रथम पाली है 10 बजे से 1 बजे तक, वह द्वितीय पाली है 2 बजे से 5 बजे तक। और परीक्षा केंद्र पे पहुंचने का जो समय निर्धारित किया गया है, पहले पाली के लिए 8 बजे और दूसरी पाली के लिए 12 बजे। और अभ्यर्थियों की जो संख्या बुलाई गई है, सभी पालियों में 240 अभ्यर्थियों की संख्या बुलाई गई है। इस प्रकार 13 जनवरी से स्टार्ट होकर 14 जनवरी, 15, 16, 17 जनवरी को नहीं है, 18 जनवरी को 18, 19, 20, 21, 22 व 23 जनवरी अर्थात लगातार है। केवल एक दिन 17 जनवरी को नहीं आयोजित किया गया है टंकण। जो 23 जनवरी 2021 है, उसमें जो है जितने भी उपरोक्त अर्थात जो 13 जनवरी से 22 जनवरी तक के बीच में जो छूट गए अभ्यर्थी हैं, उनको 23 जनवरी 2021 को बुलाया गया है। तो दोस्तों, इस तरह से आज 5 जनवरी 2021 को आयोग ने जो है कि ये सूचना जारी किया है और अभ्यर्थियों के लिए निर्देश भी दिया गया है कि अभ्यर्थी इन निर्देशों का पालन करें। तो दोस्तों, ये आपके लिए एक छोटा सा न्यूज़ था एनके स्टडी द्वारा। आप जो है कि UPSSC के वेबसाइट से इस सूचना को डाउनलोड कर सकते हैं तथा साथ ही साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक उपलब्ध रहेगा, आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर इस वीडियो का जो है कि टेलीग्राम चैनल का भी लिंक है, वहाँ पे जाके आप इस सूचना को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, 11वें नंबर पर सबसे बड़ी बात है कि अभ्यर्थियों को हिंदी की टंकण दक्षता परीक्षा मंगल फॉन्ट अथवा कृतिदेव फॉन्ट 10 पर ही देना होगा। टंकण दक्षता परीक्षा है तो इसके अतिरिक्त अन्य कोई फॉन्ट स्वीकार नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे फॉन्ट से संबंधित जो है कि विशेष जानकारी दी गई है और उसको हाईलाइट किया गया है कि अभ्यर्थी टंकण परीक्षा मंगल फॉन्ट और कृतिदेव या फिर कृतिदेव फॉन्ट 10 पर ही कर सकते हैं, अन्य कोई फॉन्ट मान्य नहीं होगा। दोस्तों, 15, 16, 17, 18 को भी आप जो है कि भली भांति पढ़ ले क्योंकि ये हाईलाइट करके दिया गया है इस नोटिस में। तो दोस्तों, मुख्य जानकारी आपके साथ शेयर की जा चुकी है। अगर पूरा पढ़ा जाए नोटिस तो बहुत ही लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए आपसे उम्मीद है कि आप जो है कि उत्तर प्रदेश आयोग के वेबसाइट से इस सूचना को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया रहेगा, वहाँ पे भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार यह आयोग के विज्ञापन संख्या 26 परीक्षा 2016 सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक के 536 पदों के सापेक्ष 4,264 अभ्यर्थियों को हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा की तिथि जारी करने के संदर्भ में यह सूचना जारी किया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए एनके स्टडी के साथ। धन्यवाद।